दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे टोपेक सिरप के बारे में, जो कि बलगम वाली खांसी को ठीक करने के साथ साथ अगर आपको जो सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, फिर एलर्जी की समस्या हो जाती है और उसकी वजह से आपको जो सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, नज़ले की समस्या हो जाती है और साथ ही खांसी आ रही है, तो इन सब सारी समस्या को ठीक करने के लिए आप जो इस टोपेक सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि यह सिरप जो है एलर्जी वाली खांसी और अस्थमैटिक खांसी की समस्या को ठीक करने में बहुत ही अच्छा वर्क करता है। इसे जो डॉक्टर भी यूज करने की सलाह देते हैं, तो इसलिए दोस्तों इसे पीने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि डॉक्टर जो आपके एज वेरी बीमारी की गंभीरता के अकॉर्डिंग दवा की डोज को जो अलग अलग डिसाइड करते हैं। या फिर दोस्तों हमने इस दवा की जो एक लॉन्ग वीडियो बना दी है, तो आप चाहे उसे भी देख सकते हैं, उसका लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अब अगले दिन अगले दवा के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।